फ्लोर पर जा रहा हूँ मैं और उसकी वीडियो बना रहा हूँ। फर्स्ट फ्लोर की, मतलब मनोज का जो मकान है उसकी। ये है जहाँ से पाइप आएगी। अब लाइट की आएगी, किसकी आएगी, नीचे ये पॉइंट दे रखे हैं और फिर ये ऊपर जा रही है छत में, पड़काड़ा में, और ये एक इधर जाती है। ठीक है, ये फिर गेट आ गया और ये मेन पाइपें सारी यहाँ से जा रही हैं। ठीक है, जिसमें गैस की पाइप भी यहीं से, ये साथ से, और ये गैस वाली पाइप यहाँ से यहाँ तक और ये यहाँ तक जा रही है, यहाँ से अंदर जा रही है गैस की पाइप। गैस की पाइप है जो ये सीमेंट लगा रखी है, यहाँ से आ रही है। देखिए ना, गैस की पाइप की तरफ वहाँ से आ रही है और लाइट का छोड़ रखा है। ये दो रद्दे छोड़कर गैस की पाइप जो ये है, ये यहाँ से गैस की पाइप है। ये पाइप ऊपर जा रही है। अब मैं आता हूँ अंदर। अंदर ये किचन में ये है पाइप वगैरह, ये जा रही है। ठीक है, ये किचन की है। जो ये वीडियो है, ये किचन की वीडियो है। ये इधर आगे गेट की साइड ये है और पाइप वो जा रही है। अच्छे से दोबारा देख लो, एक पोर्ट वहाँ लग गया है, यहाँ से पाइपें गई हैं। अच्छा, गैस की पाइप है जो ये नीचे वाली पाइप है, गैस की पाइप है। तो यहाँ तक आती है, वहाँ से इंटर हुई है।